तो गाइस हम लोग आ गए मिठाई लेने। गाइस वेलकम बैक टू माय लवली नमन पूजा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो गाइस अभी हम लोग मार्केट से होके आ रहे हैं और सब सामान ले लिया। बाबा जी के लिए भी हमने कपड़े लिए हैं, अभी धोती ली है बाबा जी के लिए, मेरे बैग में है। और ये हमारे जिम वाले भैया के लिए मिठाई नमन ने ली है हैप्पी दिवाली बोलने के लिए। ऐसे पकड़ो, ऊपर से पकड़ो, ऐसे ऐसे हैंडल है ना, हैंडल है ना, ये रहा ये। हाँ चलो भैया को देना, बोलना हैप्पी दिवाली भैया, है ना। चलो ना उधर है, सीधे चलो। चलो चलो चलो। और देना तो बोलना हैप्पी दिवाली भैया। आओ जाओ। बोलो हैप्पी दिवाली। मैं शाम को लाऊंगा। गले मिलो, गले मिलो भैया से। मैं शाम को लाऊंगा तुम्हारे यहाँ। अभी मैं सफाई करता हूँ। अरे शाम को मिलते हैं। चलो हैप्पी दिवाली भैया। हैप्पी दिवाली बाबा। अब कल ले भी आऊंगा। ठीक है, शाम को मिलूंगा। हाँ मैं बंदूक के साथ। बंदूक लेके आऊंगा मैं। बंदूक वाले पटाखे लेके आना। ठीक है। वो तो नहीं आया, लेकिन नाले में लिए वो हेलीकॉप्टर उसमें डेमोट वाला बम लेके आऊंगा। हैंड बम। कल लाया वहाँ हल्द्वानी से, डर रहा है, एक भी नहीं फोड़ रहा। एक हेलीकॉप्टर का डेमोट नाना मेरे लिए पक्का प्रॉमिस। अरे वो दुकान खुली नहीं थी ना, तो मैंने कहा व्यक्तिगत। तो गाइस मैं अभी मार्केट से आ गई और टमाटर भी ले आई। टमाटर 50 रुपये किलो हो गए हैं, तो जिसको टमाटर चाहिए ले आना। और मेरा सुबह रंगोली एक ख़राब हो गया था, तो मैं ये भी मैं एक रंगोली ले आई। एक किचन के लिए मैं लगाने के लिए भी लाई हूँ, और एक वहाँ पे लगाना है पैर के पास। मेरी दिवाली जब तक ख़त्म नहीं होगी, साज सजावट के सामान आते ही रहेंगे। और बाबा जी के लिए मैंने धोती ले ली, बाबा जी को चढ़ाने के लिए। दिवाली पे बाबा जी के लिए भी कपड़े लेने थे, तो हमने कहा धोती ले लेते हैं बाबा जी के लिए। तो बाबा जी आपको धोती कपड़ा चढ़ाया हमने, धोती। हैप्पी दिवाली बाबा जी। हैप्पी दिवाली बाबा जी। और मिठाई भी ले आई नमन के पसंद के, मोतीचूर। मोतीचूर? नमन को मोतीचूर की मिठाई बहुत पसंद है। और पापा राजा को तो पसंद ही नहीं है। और एक मैं स्टील की थाली भी लाई हूँ, जैसे मतलब भगवान जी को भोग वोग लगाने के लिए, मतलब फल वल। मेरी साफ़ सफाई हो गई पूरे घर की, और काम भी हो गया। मार्केट भी जो बचा कुचा काम था सब कराई। और मैंने अपने घर में न्यू बेडशीट भी डाल दी है, सब न्यू बेडशीट न्यू। ये देखो पिलो कवर मैं न्यू लाई थी, तो ये भी मैंने डाल दिए हैं। ये किधर रखा हुआ है, तो ये मेरे पिलो कवर अच्छे लग रहे हैं मुझे, मैंने लिए थे इसको मॉल से जाके। और इधर मैंने रूम में बाबा जी के भी बेडशीट बिछा दी न्यू, बाबा जी के लिए भी लिया था मैंने मेले से ये।
तो ये भी अच्छा लग रहा है, बहुत सुंदर लग रहा है। बाकी मेरा मंदिर भी साफ़ हो गया है और जो मैंने नया दिया लिया था वो भी जला दिया। आप लोगों को बैक कैमरे से ये देखिए, ये भी जला दिया, उसके अंदर हो गया। बाकी सब अब शाम की पूजा रह गई है, दिन की पूजा सब हो गई है। और सब जगह मैंने रंगोली भी लगा दी है, न्यू चरण भी लगा दिए हैं, यहाँ भी लगा दिए। सब सजावट हो गई है घर की अच्छी तरीके से। अब खाना बनाते हैं। बाकी ये किचन के बाहर भी लगा दिया मैंने। और ये मैंने अभी ऑनलाइन मंगाया था मीशो से, बड़ा अच्छा मिला, 100 रुपीज़ का है ये किचन के आगे बिछ गया, जो मैं खड़े होके मतलब खाना भी यहाँ बना सकती हूँ। नमन भी आता था, खड़ा हो जाता था ऐसे, और बहुत अच्छी क्वालिटी है। तो चलिए बनाते हैं अब खाना फटाफट। इस वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा। बाय बाय। थोड़ी सब्जी खाएंगे, जल्दी जल्दी खाएंगे, भाग जाएंगे, ठीक है। तो गाइस ये देखो, नमन इतनी ठंडा हो गया और खांसी भी हो रहा है, और माल्टा संतरा खाने में लगा हुआ है। लगती है मुझे। अच्छा है। तो छुआ खाएंगे, जल्दी खाएंगे, भाग जाएंगे, ठीक है। और मैं खाऊंगा खा के। अभी खाऊंगा खा के। धूप अच्छी हो गई है। नमन अभी छुट्टी है आज स्कूल की। तो गाइस वीडियो को रहने देते, यहीं मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो। अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करिएगा। बाय बाय। अभी ये नहीं बोलना है। रोटी सब्जी खाएंगे, जल्दी जल्दी खाएंगे, भाग जाएंगे, ठीक है। पता नहीं फोन में से क्या क्या सीखता रहता।